हाल ही में बॉलीवुड के सुपरस्टार गोविंदा एक दुर्घटना के शिकार हो गए, जिससे उनके प्रशंसकों और फिल्म इंडस्ट्री में हलचल मच गई। मंगलवार की सुबह गोविंदा को गलती से अपनी लाइसेंसी रिवॉल्वर से गोली लग गई, जिससे उनके घुटने में चोट आई। उन्हें तुरंत मुंबई के क्रिटिकेयर अस्पताल ले जाया गया, जहां उनका सफलतापूर्वक इलाज किया गया। इस घटना के बाद पहली बार उनकी पत्नी सुनीता आहूजा ने मीडिया से बात करते हुए अभिनेता के स्वास्थ्य को लेकर एक सकारात्मक अपडेट साझा किया। सुनीता आहूजा ने बताया कि गोविंदा अब पहले से बेहतर हैं और जल्द ही पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। डॉक्टरों ने उनके घुटने से गोली निकाल दी है और उनकी स्थिति अब स्थिर है। उन्होंने अपने पति के स्वास्थ्य के बारे में कहा, उन्हें पूरी तरह से ठीक होने में कुछ समय लगेगा, लेकिन वह तेजी से रिकवर कर रहे हैं। कुछ महीने बाद वह फिर से डांस करना शुरू कर देंगे। सुनीता ने गोविंदा के शुभचिंतकों और बॉलीवुड हस्तियों के प्रति आभार व्यक्त किया, जो इस मुश्किल समय में उनके साथ खड़े रहे। शत्रुघ्न सिन्हा, डेविड धवन और जैकी भगनानी जैसी बॉलीवुड की कई जानी मानी हस्तियां गोविंदा से मिलने अस्पताल पहुंची। सुनीता ने सभी के समर्थन को सराहा और कहा, हम आपके प्यार और प्रार्थनाओं के लिए आभारी हैं। डॉक्टरों की कड़ी निगरानी में गोविंदा की सेहत में सुधार हो रहा है और सुनीता ने उम्मीद जताई कि उन्हें 1-2 दिनों में अस्पताल से छुट्टी मिल सकती है। उन्होंने बताया कि गोविंदा कल से बेहतर हैं और जल्द ही घर लौट आएंगे। गोविंदा के लाखों प्रशंसक उनकी जल्दी रिकवरी के लिए प्रार्थना कर रहे हैं और सुनीता के बयान से साफ है कि अभिनेता जल्द ही अपनी सामान्य ऊर्जा के साथ वापस लौटेंगे। प्रशंसकों के लिए यह राहत की खबर है कि उनका चहेता सितारा सही तरीके से ठीक हो रहा है और जल्द ही अपनी रूटीन लाइफ में लौटने के लिए तैयार है। आप लोग अंदर मत जाइए। ओ भाई कहाँ जाना? घूम ला। गेट छोड़ो गेट तो मत करो। ऊपर करो, एक ऊपर करो। श्वेता जी कैसे? अब सर की तबीयत नीचे का थोड़ा? सर की तबीयत अभी ठीक है। अभी आज इनको नॉर्मल वार्ड में एडमिट करेंगे हम लोग। कल से बहुत बेहतर है। कल मेरे ख्याल से कल या परसों डिस्चार्ज भी कर देंगे उनको। सबके आशीर्वाद से, सब फैंस लोग के, आप लोग सबके आशीर्वाद से सर एकदम ठीक हो गए और हर जगह पूजा प्रार्थना चल रहा है सर का। उनके तो बहुत फैन फॉलोइंग है हर जगह। तो सब मंदिरों में हर जगह पूजा, दरगाह में, मंदिर में हर जगह पूजा प्रार्थना चल रहा है। सबकी आशीर्वाद से सर का तबीयत एकदम ठीक है। और मैं बोलना चाहूँगी फैंस लोगों को, आप लोग पैनिक मत होइए, सर एकदम ठीक है। कुछ महीने बाद फिर सर डांस वांस करने लगेंगे। थैंक यू सो मच।